नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको आयुर्वेद के बारे में बताऊंगी और आयुर्वेद से हम कैसे अपने छोटी छोटी सी बीमारियों को घर बैठे दूर कर सकते हैं, इसके बारे में हम बताएंगे। आयुर्वेद इंडिया में 5000 वर्ष पहले से है। हमें जैसे कि छोटे बच्चों को ज़्यादातर कोल्ड होता है, तो हमें छोटे बच्चों के लिए जो इन्फेंट बेबीज़ होते हैं, ज़्यादातर हम क्या होता है एलोपैथिक मेडिसिन देते हैं। तो एलोपैथिक मेडिसिन चाहे छोटे बच्चे हों चाहे बड़े, सभी के लिए हार्मफुल होती हैं, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, चाहे ये कोल्ड की हो चाहे ये किसी भी डिसीज़ की हो। आज मैं आपको इस वीडियो में कोल्ड के को हम कैसे घर बैठे ठीक कर सकते हैं आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से, उसके बारे में बताऊंगी। छोटे बच्चों के लिए हमें सबसे पहले हींग लेना है। हींग ये पाउडर है, आपके पास अगर सॉलिड हींग है तो आप उसको क्रश करके भी यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा हमें मिल्क लेना है। हमें मिल्क को 1 टेबल स्पून लेना है और 2 to 3 पिंच हमें इसमें हींग ऐड करेंगे और इसे वार्म करेंगे। वार्म करने के बाद इसे हम हल्का, जब ये गर्म होगा तो छोटे बच्चों के हैंड्स के नेल्स पर यहाँ पर इस तरह से हम अप्लाई करेंगे और इसी तरह से हम उनके फुट के नेल्स पर भी अप्लाई करेंगे। जो इन्फेंट बेबीज़ होते हैं उनका कोल्ड इस तरह से लगाने के बाद कंट्रोल हो जाता है। ये कस्तूर की गोली है, ये इस तरह से रैप होके पेपर में आती हैं। उसको ओपन करने के बाद में हमें इस तरह की एक स्मॉल बॉटल मिलती है। इसमें छोटी छोटी टैबलेट्स होती हैं, ये आयुर्वेदिक टैबलेट्स हैं, इस तरह की टैबलेट्स होती हैं। इसमें से हमें 1 टैबलेट लेना है। अगर आप 1 ईयर के बच्चे को दे रहे हैं तो हम इसका एक 1 टैबलेट यूज़ करेंगे, और अगर आप 3 मंथ्स से लेके आप इसको 1 ईयर तक के बच्चों को दे रहे हैं तब आप इसका हाफ पोर्शन कट करके इसको हमें अच्छी तरह से इस तरह से मिल्क को ऐड करके एक स्टोन पर हम मिल्क का एक ड्रॉप लेंगे और इस तरह से, जिस तरह से हम चंदन को घिसते हैं इस तरह से हम इसको घिसेंगे और पूरा अच्छी तरह से जब तक ये नहीं हो जाती है मिक्स। और साथ में हम सैफ्रॉन लेंगे। छोटे बच्चों के लिए 3 मंथ से 1 ईयर तक के बच्चों के लिए हम सैफ्रॉन का सिर्फ एक ये छोटा सा स्टेम लेंगे सैफ्रॉन का, और इसको हम अच्छी तरह से, आप चाहें तो स्पून से भी इसको इस तरह से प्रेस करके मिक्स कर सकते हैं और इसे हम छोटे बच्चों को दे देंगे। स्मॉल बेबीज़ के लिए हमें इसको थोड़ा सा मदर मिल्क में बनाकर देना है। 3 मंथ से के जो बेबीज़ होते हैं 6 या 7 मंथ तक, जब तक आप फीड करा रहे हैं तो अपने मदर मिल्क में बना के दे सकते हैं, और 1 ईयर के बाद के बच्चों को हम काऊ मिल्क में से बनाकर दे सकते हैं। और 2 ईयर्स के बाद के बच्चों को अगर हम चाहें तो इस तरह इसकी 2 टैबलेट, क्योंकि वो चूसना सीख जाते हैं, तो उनके मुंह में दे देंगे, तो मुंह में डालने के बाद वो उसको चूस कर खाएंगे, तो उससे भी उनका जो थ्रोट इन्फेक्शन होता है वो भी इससे दूर हो जाता है। 3rd टिप में हम आपको बता रहे हैं कि आपको जिंजर जूस लेना है। 1 टेबल स्पून के लगभग मैं जिंजर जूस लूँगी। साथ में इसमें हम 2 टेबल स्पून हनी ऐड करेंगे। हनी ऐड करने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हमें बच्चों को हाफ टेबल स्पून बिफोर बेड, जब वो सोने के लिए जाते हैं हमें इसको देना है, लेकिन इसके बाद
हमें उन्हें पानी नहीं पीने देना है। इस मिक्सचर से बच्चों के को कफ, किसी भी तरह का कफ हो या फिर कोल्ड हो, वो दूर होता है। 6 मंथ्स के बच्चों के बाद ही हमें, 7 मंथ्स के बच्चों से ही हमें इसे दे सकते हैं जिंजर का जूस, उसके पहले हमें इसे नहीं देना है। टिप नंबर 4, जो इन्फेंट बेबीज़ होती हैं, अगर उन्हें बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाता है तो उनकी जो ब्रीथिंग होती है, ब्रीथिंग के टाइम पे वो एक साउंड निकालते हैं। इसको दूर करने के लिए हमें तवे को लेना है और तवे को गर्म करके हमें इस तरह से उसके ऊपर एक कपड़ा रखना है। जब ये थोड़ा गर्म हो जाता है तो उसके बाद इसको हमें पहले अपने हाथ पे इस तरह से चेक कर लेना है। उसके बाद ही हमें बच्चे के चेस्ट के ऊपर इस तरह से सेकना है 5 to 10 मिनट्स। तो उसकी जो ब्रीथिंग प्रॉब्लम होती है कोल्ड की वजह से, वो कंट्रोल हो जाती है। ये चारों टिप्स बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं क्योंकि मैंने इसे अपने बच्चों के ऊपर भी अप्लाई किया है। अगर इसके बाद भी आपको लगता है कि आपके बच्चे को ज़्यादा सीवियर कोल्ड है तो आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। कोई भी सर्दी खांसी की कोल्ड की मेडिसिन अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो उसको देने के बाद हमें कम से कम 1 घंटे तक बच्चों को मिल्क नहीं देना चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल।